Very good morning, student. Welcome again to this online session. Dear student, we have started the chapter Habitat of the Living and we are revising this chapter. In this chapter, we have taken one important topic, that is what is habitat? And we found that the definition of this habitat is it is a place where the organism can live naturally. Okay, and after that we have taken some examples of the habitat, means which are the habitats and how the animals can live there. Okay, for example, the first one we have taken the forest habitat, where the wild animals and other plants survive very naturally. Similarly, we have taken the habitat desert, where the animal just like camel and the plants like cactus can survive in a very less amount of water. After that, we have seen the grassland where the animals like lion can survive, and grasses are the example of plants. Okay, so these are the some examples where we have taken. Then we have seen the habitat polar and mountain region, where the animals covered with the thick layer of hair, and plants are also a pointed one, so that these ice particles can slide off from the plants. Okay, so and at the last we have seen one more habitat, that is aquatic habitat. And in the aquatic habitat, what we have seen the various types of aquatic animals, just like fish and some plants that survive. Now after this, see, when the organisms survive, organisms either your plant or animal, then according to that climate they develop a special type of features in their body. For example, let's consider the polar bear. Polar bear survives or lives in a which type of habitat? Yes, mountain and polar region, where the temperature is so less. That's why the body of polar bear is covered with a thick layer of hairs. Unke jo hairs hote hai, हेयर्स का एक लेयर जो होगा उनकी बॉडी पे इतना ज्यादा होता है, सो दैट इट एक्ट लाइक अ कोट. जिस तरीके से देखो, मैंने स्वेटर पहन के रखा है टू प्रोटेक्ट फ्रॉम द कोल्डनेस, है ना, कोल्डनेस से प्रोटेक्ट करने के लिए मैंने स्वेटर पहना है. तो वैसे ही बाहर की जो ठंडी हवाएं, टेम्परेचर, लेस टेम्परेचर, इससे प्रोटेक्ट करने के लिए वो क्या करते हैं, अपने बॉडी में इस तरीके से इतने हेयर्स ग्रो करते हैं कि उससे वो ठंड से वो बच सके. ओके, सो व्हाट डू थिंक कि जब अर्थ का इवोल्यूशन हुआ होगा, अर्थ का एग्जिस्टेंस आया होगा और जब बनी होगी, तब सभी एनिमल्स ऐसे होंगे क्या कि पोलर बेयर में तो पहले से उसको हेयर्स उतने सारे होंगे. डेजर्ट में अगर आपका कैमल है तो ऑलरेडी वो इस तरीके से होगा कि कम वाटर पे सर्वाइव कर सके. सो नो, इट्स नॉट दैट वे. सो व्हाट हैपेंड एक्चुअली व्हेन देयर इज अ इम्प्रूवमेंट इन द स्ट्रक्चर ऑफ एनिमल्स, जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ते गया, वेरियस एनिमल्स और प्लांट्स में अलग अलग डेवलपमेंट्स होना स्टार्ट हो गए, है ना, एंड अकॉर्डिंग टू द क्लाइमेट नए हैबिट्स वगैरह उनमें डेवलप्स हो गई, नई चीजें डेवलप हुई, नए तरीके उनमें डेवलप हुए रिप्रोडक्शन एंड ऑल के. तो हमें यही देखना है कि ये इस सब को क्या कहते हैं. इसी को हम कहते हैं एडेप्टेशन. What adaptation? Adaptation is nothing but a change in the structure. Change in the structure का मतलब body में कोई changes होंगे. जैसे मैंने कहा थी कि polar bear के body में बहुत ज़्यादा hairs वाला एक thick layer होता है, so that is a change in the structure, है ना. And or behavior. अब behavior का मतलब जैसे आपने देखा होगा lion या फिर लॉयन जैसे कुछ और दूसरे जो एनिमल्स रहते हैं थोड़े से एग्रेसिव रहते हैं. अब एग्रेसिव क्यों? क्योंकि उन्हें इस तरीके से जगह, ऐसी जगह पे सर्वाइव करना होता है कि
जहाँ पर काफी लेस अमाउंट ऑफ उनको फूड मिलता है, तो अगर वो आराम से रहेंगे और लोगों को यानी बाकी दूसरे प्लांट दूसरे एनिमल्स को आने देंगे कि चलो आओ आप भी रहो, तो फिर वो ऐसे में वो खाएगा क्या? बिकॉज लॉयन टाइगर दे आर द कार्निवरस, दे ईट ओनली फ्लैश, तो इसीलिए उनको एग्रेसिव होके हंट करना होता है ना, अपने शिकार को पकड़ना होता है, तो इस वजह से वो थोड़ा सा एग्रेसिव होते हैं। तो दैट इज बिहेवियर एंड और भी बहुत सारी चेंजेस इन बिहेवियर मैं और एक्सप्लेन कर रहा हूँ। नाउ ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, चेंज इन द स्ट्रक्चर और बिहेवियर ऑफ एन ऑर्गेनिज्म विच अलाउ इट टू सर्वाइव इन अ पर्टिकुलर हैबिटेट, जो उसको उस पर्टिकुलर हैबिटेट में सर्वाइव करने में हेल्प करता है। विच अलाउ इट टू सर्वाइव इन अ पर्टिकुलर हैबिटेट आर कॉल्ड एडेप्टेशन, तो इसी को हम कहते हैं एडेप्टेशन। जैसे मैंने कहा डियर स्टूडेंट कि क्लाइमेट के हिसाब से, क्लाइमेट कैसे है उस हिसाब से वो क्या करता है, अपने अंदर वैसी हैबिट्स डेवलप कर लेता है, तो दैट इज कॉल्ड एज एडेप्टेशन। अब एक एक देखते हैं कि एडेप्टेशन जो है, जो चेंजेस आते हैं है ना, वो चेंजेस किस तरीके के चेंजेस आ सकते हैं एनिमल में। अब ये तो मैंने एक एग्जाम्पल बताया था कि पोलर बेयर ऐसा होता है और कैमल के फीट वगैरह ब्रॉड होते हैं सो दैट इट कैन वॉक, तो ये तो कुछ चेंजेस है। लेकिन एक्चुअल में वेन एवर द ऑर्गेनिज्म सर्वाइव इन अ पर्टिकुलर हैबिटेट, सो अकॉर्डिंग टू द हैबिटेट देयर आर सम चेंजेस, एंड विच आर दे, द चेंजेस आर Either is a change in the behavior, change in the behavior. Second one is change in the body, and change in the location. यानी ये तीन तरीके के changes organisms में देखने मिलते हैं। The first one is change in the behavior, change in the body, and change in the location. These are the changes you can observe in animal when it survive in a particular habitat. Okay. Now, dear student, see one by one we'll take. First one is change in the behavior. Now, what is the change in the behavior? Change in the behavior in case. So, first thing is you have observed that there are many animals. Many organisms that changes their daily activity का मतलब, जैसे देखो डियर स्टूडेंट आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं ड्यूरिंग विंटर टाइम दे हाइड देमसेल्फ इन अ बोरो, ओके, वो बोरो में अपने आप को हाइड कर देते हैं सो दैट दे कैन प्रोटेक्ट फ्रॉम द लेस टेम्परेचर। अगर आपने आइस एज टाइप की अगर मूवीज देखी होगी, शायद मुझे लगता है कि आपने देखी होगी आइस एज, तो आइस एज मूवी में दिखाया है कि किस तरीके से जो वहां के एनिमल्स होते हैं वो ठंड आने वाली रहती है, विंटर आने वाला रहता है, तो वो क्या करते हैं, बहुत सारा अपना फूड जमा करके रख देते हैं सो दैट जब ठंड बढ़ जाएगी तब वो बाहर नहीं निकलते तो अंदर ही वो सब उस फूड पे सर्वाइव कर सके। ओके, तो ये इस तरीके की मूवीज होती है, तो उसमें दिखाया गया कि किस तरीके से बिहेवियर में चेंज आता है। तो टू प्रोटेक्ट फ्रॉम द कोल्ड क्लाइमेट द एनिमल्स हाइड देमसेल्फ इन द बोरो। ओके, सिमिलरली आपको बता दूं कि जैसे डेजर्ट वगैरह होते हैं, तो डेजर्ट में रैटल स्नेक हो गया या फिर कंगारू रैट, तो इस तरीके के जो दूसरे एनिमल्स होते हैं ये क्या करते हैं अपने डेली एक्टिविटी, जैसे आप अगर दिन में अगर तो देखेंगे डेजर्ट में, तो सिर्फ अगर कोई एनिमल आपको मूव करते हुए नजर आए तो वो सिर्फ होगा आपका क्या, यस द कैमल वन, सिर्फ कैमल ही रहता है। लेकिन कैमल के अलावा जो दूसरे एनिमल्स रहते हैं क्या वो डेजर्ट में नहीं पाए जाते? बिल्कुल पाए जाते हैं, लेकिन वो दिन में कभी वहां पर अपनी एक्टिविटी नहीं करते क्योंकि दिन में टेम्परेचर ज्यादा होता है एंड द सैंड इज वेरी वार्मर, काफी गर्म होती है, तो ऐसे गर्म सैंड में ये सर्वाइव नहीं कर सकते, इसीलिए वो दिन में अपने आप को हाइड कर देते हैं एंड रात में जब टेम्परेचर कम होता है तब वो निकलते हैं। सो दिस बिहेवियर ऑफ हाइडिंग फ्रॉम सच सिचुएशन इज कॉल्ड हाइबरनेशन, दिस इज कॉल्ड हाइबरनेशन। तो हाइबरनेशन क्या होगा, टू प्रोटेक्ट फ्रॉम एक्सेस हीट और लेस टेम्परेचर द एनिमल्स हाइड देमसेल्फ इन द बोरो, सो दिस मेथड और दिस बिहेवियर इज कॉल्ड हाइबरनेशन। तो ये बिहेवियर होता है हाइबरनेशन का, इस तरीके के अलग अलग बिहेवियर्स डेवलप होती है एनिमल में। ओके, फर्स्ट वन इज चेंज इन द
behavior. Now second one is change in the body. अब चेंज इन द बॉडी को हमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि देखो जैसे मैं बार बार कैमल की बात करता हूं, तो कैमल की फूट देखिए आप, इट इज अ पैडेड फीट, दैट इज कॉल्ड एज पैडेड फीट. पैडेड फीट यानी थोड़े से चौड़े होते हैं, यानी अगर हमारा फीट अगर इतना वेट का होगा तो जो कैमल का फीट होता है वो उससे ज्यादा फीट, ज्यादा वेट का होगा. तो ये ऐसा क्यों? व्हाई दिस? बिकॉज अगर पैडेड फीट रहेगा सो इट कैन नॉट इजिली सिंक इन द सैंड, सैंड में वो सिंक नहीं कर पाएगा. सो दैट्स व्हाई इट इज हैविंग द चेंज इन द बॉडी. ओके, पैडेड फीट क्या हो गया? चेंज इन द बॉडी. सिमिलरली देखो डक, डक मैक्सिमम टाइम पानी में तैरते हैं, तो उनके भी जो फिंगर्स होते हैं, लेग्स के फिंगर्स, फिंगर्स के बीच में भी क्या बनी हुई होती है? यस, एक स्किन बनी होती है. उससे उनका जो पैर है वो इस तरीके से एक फिन की तरह बन जाता है ना, पंख की तरह बन जाता है, जो उनको हेल्प करना है, करता है स्विमिंग करने के लिए. इन द सेम वे देर आर वेरियस चेंज इन द बॉडी. फिर मैंने कहा था कि पोलर बेयर का एग्जाम्पल दिया था कि ठीक है ना. देन उसके बाद कैमल, लॉन्ग लेग्स, लेग्स जो होते हैं वो लॉन्ग होते हैं, थोड़ा सा हाइटेड होता है कैमल, है ना. तो ये हाइटेड क्यों होता है? बिकॉज अगर सैंड जो है बहुत ज्यादा गर्म होगी तो वो गर्म हीट की वजह से बॉडी पे कुछ ना कुछ इफेक्ट आएगा. इसलिए टू प्रोटेक्ट फ्रॉम दैट वार्म सैंड द हाइट ऑफ द कैमल इज हाइयर, नॉर्मल हाइट से थोड़ा सा ऊपर होता है, सो दैट इट कैन प्रोटेक्ट. ओके, सो दैट इज चेंज इन द बॉडी. सिमिलरली अगर हम डेजर्ट की बात करें तो डेजर्ट में जो डेजर्ट में आपके प्लांट होता है, दैट इज कैक्टस. कैक्टस में देखो स्पाइंस होते हैं, स्पाइंस इसीलिए होते हैं सो दैट इट रिड्यूस द इवेपोरेशन प्रोसेस, ट्रांसपिरेशन प्रोसेस को थोड़ा सा रिड्यूस कर सके. एंड जो लीव्स होते हैं वो स्पाइन में कन्वर्ट हो जाते हैं, सो दैट, एंड जैसे आपको पता होगा कि डेजर्ट में काफी कम प्लांट्स होते हैं, तो अगर वो प्लांट्स को दूसरे एनिमल अगर खा ले तो फिर तो और कुछ बचेगा नहीं. तो टू प्रोटेक्ट फ्रॉम द सच एनिमल्स ऑल्सो इट इज डेवलप इनटू स्पाइंस. सो देयर आर वेरियस चेंजेस इन द बॉडी, बहुत सारे बॉडी में चेंजेस होते हैं. वैसे ही पाइन नाम के जो प्लांट्स पाए जाते हैं, ट्री पाए जाते हैं, वो कहाँ पर? यस, पोलर रीजन्स में, माउंटेन एंड पोलर रीजन्स में. अब वहां पे कैसे? बहुत ज्यादा रेनफॉल होता है, बहुत ज्यादा रेनफॉल होने की वजह से क्या होगा कि अगर वो रेनफॉल पत्तियों पर लगा रहेगा तो क्या होगा? यस, वो पत्तियां खराब होना शुरू हो जाएगी, इसीलिए उनकी पत्तियां थोड़ी सी पॉइंटेड होती है. सिमिलरली लोटस ले लीजिए, लोटस है ना, गुलाब सॉरी कमल, कमल जो होता है लोटस, उसकी अगर आप लीव्स देखेंगे तो लीव्स इज कवर्ड विद अ वैक्स टाइप ऑफ मटेरियल, थोड़ा सा वैक्स जैसा एक मटेरियल रहता है, वो उसके ऊपर लेयर बना हुआ होता है. तो क्यों? सो दैट इट प्रोटेक्ट फ्रॉम द एक्सेसिव वाटर, वाटर से वो उसको बचा सके. तो इस तरीके के बहुत सारे चेंजेस बॉडी में पाया जाता है, दैट इज चेंज इन द बॉडी. नाउ एट द लास्ट दिस इज चेंज इन द लोकेशन. अभी चेंज इन द लोकेशन मींस व्हाट? चलो वापस आते हैं हम अपने गोंदिया सिटी में. मैंने आपको इस चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया था कि हमारा गोंदिया डिस्ट्रिक्ट एक चीज के लिए फेमस है, है ना, दो स्पेशल है एनिमल्स के लिए. एक होता है, एक है आपका नागजीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इज इट नागजीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, एंड सेकेंड वन इज नेरगा बांध नेशनल पार्क. ये दो ऐसी जगह है जो काफी फेमस है पूरे महाराष्ट्र में, इवन इन द होल इंडिया. अब ये क्यों फेमस है? तो जैसे मैंने बताया कि नागजीरा इज स्पेशली फेमस फॉर द वाइल्ड लाइफ एनिमल्स. वाइल्ड लाइफ एनिमल्स काफी पाए जाते हैं, इसीलिए नागजीरा फेमस है. अब नेरगा बांध क्यों फेमस है? बिकॉज एवरी ईयर, हर साल ड्यूरिंग विंटर सीजन, विंटर सीजन में क्या होता है, बहुत सारे साइबेरियन बर्ड्स, स्पेशली साइबेरियन क्रेन जो होते हैं, वो नियर अबाउट 15,000 to 18,000 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करके, फ्लाई करके वहां पर आते हैं. दे हैच द एग्स, है ना, ले द एग्स, हैच द एग्स, एंड उसके बाद फिर एंड रिप्रोडक्शन के लिए आते हैं, क्योंकि उस समय वहां पर टेम्परेचर काफी कम हो जाता है, तो उससे बचने के लिए वो इंडिया में आते हैं. तो इंडिया में भी कहां पर? आपके नेरगांव नेशनल पार्क पे. इसीलिए कहा जाता है कि विंटर में नेरगांव नेशनल पार्क में आप विजिट कीजिए तो आपको वो देखने मिलेंगे. ओके, सो नाउ डियर स्टूडेंट,
दिस इज चेंज इन द लोकेशन. तो बहुत सारे ऐसे बर्ड्स होते हैं वो लोकेशन चेंज करते हैं. तो डियर स्टूडेंट दिस इज वॉट दिस इज द एडेप्टेशन. यू हैव अंडरस्टूड adaptation is the nothing but change in the structure or behavior of an organism which allow it to survive in a particular habitat. This is called as adaptation. So I hope you have understood this topic. So next video mein hum naye video mein naye topic ke sath fir se aayenge. Tab tak bye bye.